हे गाइस, वेलकम टू माय आर्ट क्लास। तो आज हम बनाने वाले हैं एक पैरोट जो सुंदर होगा, क्यूट होगा। आपको बनाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो चलिए चलते हैं और उसको बनाते हैं। अगर आपको अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा। ऐसे ही आपको आर्ट्स पसंद है तो सब्सक्राइब करिएगा।